हाय फ्रेंड। आज हम बात करेंगे CSIR वायरिंग डायग्राम के बारे में। मैंने पहले से यहाँ पे पार्ट्स बना के रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। ठीक है। CSIR का फुल फॉर्म होता है कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर। ठीक है। तो सबसे पहले हम कनेक्शन करेंगे लाइन का। ठीक है। तो ये लाइन है, तो ये लाइन का सबसे पहले कनेक्शन करेंगे। ये लाइन का जो कनेक्शन है 4 नंबर में जाएगा। ठीक है। ये मेन लाइन जो आउटडोर में आएगा वो कनेक्शन हम लोग कर रहे हैं। ठीक है। ये न्यूट्रल है और न्यूट्रल को ये न्यूट्रल 5 नंबर में जाएगा। ठीक है। अर्थिंग बॉडी में देंगे। ठीक है। अब हम ये दो कैपेसिटर है, तो पहला हम रनिंग कैपेसिटर का 50 MFD का कैपेसिटर है, तो रनिंग कैपेसिटर का कनेक्शन करेंगे। ठीक है। ये रनिंग कैपेसिटर का 2 नंबर में जाएगा। ठीक है। और ये जो एक है ये 4 नंबर में जाएगा। ठीक है। अब हम स्टार्टिंग कैपेसिटर का कनेक्शन करेंगे। 80 से 100 MFD का एक कैपेसिटर है, तो इसका 4 नंबर में जाएगा। ठीक है। और एक जाएगा 1 नंबर में। ठीक है। एक 4 नंबर में, एक 1 नंबर में। रनिंग कैपेसिटर का एक 4 नंबर में, एक 2 नंबर। अभी ये दोनों कैपेसिटर का हमारा कनेक्शन हो गया। ठीक है। अब हम कंप्रेसर का कनेक्शन करेंगे। ये जो कॉमन है, कॉमन आएगा 4 नंबर में। ठीक है। तो कॉमन को हम लोग इधर से लेते हैं। ठीक है। एक कॉमन, एक जाएगा 4 नंबर में। ठीक है। अब ये जो रनिंग है, रनिंग आएगा आपका 5 नंबर में। तो इधर से एक 5 नंबर लेके आएंगे। ठीक है। 5 नंबर में रनिंग आ गया। अभी ये स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग आएगा 2 नंबर में, रिले के 2 नंबर में। ठीक है। ये हमारा कंप्रेसर का कनेक्शन हो गया। ठीक है। कॉमन जाएगा 4 नंबर में, रनिंग आएगा 5 नंबर में, और स्टार्टिंग का जाएगा 2 नंबर में। ठीक है। अभी हमारा कंडेंसर फैन का मोटर का कनेक्शन बाकी है। ठीक है। तो एक कॉमन जाएगा 4 नंबर में। ठीक है। 4 नंबर में रनिंग एक यहाँ से न्यूट्रल उठाएंगे, तो रनिंग एक कैपेसिटर में देंगे। ठीक है।
ठीक है, यहाँ पे आएगा ये कैपेसिटर में, और यहीं से एक वायर उठा के यहाँ पे रनिंग को दे देंगे। ठीक है, यहाँ से एक न्यूट्रल को ज्वाइन करके रनिंग को दे देंगे। हमारा बचा एक स्टार्टिंग। ये स्टार्टिंग हो गया। ठीक है, मोटर का 3 है, कॉमन, रन, स्टार्ट। कॉमन जाएगा 4 नंबर में, रनिंग एक 5 नंबर से जो न्यूट्रल आएगा कैपेसिटर के लिए, इसी में से ज्वाइन करके एक रनिंग दे देंगे इधर। ठीक है, ये दूसरा जो पॉइंट बचा कैपेसिटर का, ये स्टार्टिंग दे देंगे। ठीक है, ये हमारा वायरिंग बन गया है। ठीक है, आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।